जी गाइस, हाँ जी, दिस इज ऋतुरंजन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? तो हम लोग आज आए हैं ब्राउनी और चेरी को वैक्सीन करवाने। तो मैंने स्लिप बनवा ली थी, तो अभी मेडिकल पे खड़ा हूँ, मेडिकल बंद है। तो अभी भैया को कॉल किया है, वो आ रहे हैं, तो देखते हैं कितना टाइम लगता है। सर की भी बात हो गई उनसे, बताता हूँ आगे क्या होता है। तो दवाई ले ली है जेरी, चलो हाय, दवा ले ली है, भैया हैं, भैया लगाएंगे। चलो कर रही ब्राउनी को लगाएंगे। ब्राउनू ब्राउनू चलो इंजेक्शन लगवाएंगे। तो लगवा लेता हूँ, फिर मिलता हूँ आपसे। तो वैक्सीनेशन हो गया है दोनों का। अब जा रहे हैं मम्मी के पास, मम्मी को सामान देना है, उसके बाद घर जाते हैं। तो आगे कोई सीन होता है तो मैं बताता हूँ आपको। बहुत बढ़िया भाई, इतना कर देंगे रंते बेटा, इतना ही कहाँ हो गया। तो गाइस, हम लोग यहाँ पर वेल्डिंग करवाना है बाइक की, थोड़ा इग्नोर करना, वो बारात जा रही है, तो करता हूँ थोड़ी देर में। जो देखो तो स्टार्ट कर। तो ये वेल्डिंग पूरा हो गया था, वेल्डिंग पूरा हो गया है, भैया फिक्स कर रहे हैं। तो गाड़ी आई हैं तो गाड़ी वॉश भी करवा लेते हैं, फिर भैया उनको पेमेंट करता हूँ, फिर गाड़ी वॉश करते हैं, फिर मिलता हूँ। चलो जी, हो गया है, यहाँ से निकल रहे हैं और गाड़ी वॉश करवाते हैं, फिर घर चलेंगे। चलो जी, फिर तो गाड़ी खड़ी कर दी है, वॉश करवाते हैं, फिर मिलता हूँ आपसे। फिर भी गाना चाहिए। ചൈത്ര പറയുന്നത് കേട്ട് ഇവൻ ചെറ്റോളങ്ങര അമ്പലത്തിലെ കുറ്റോളങ്ങര യൂട്യൂബിൽ എന്താ വീഡിയോ ഇട്ട് ആ പേര് അത് മാറി പോയായിരുന്നു. അവളൊന്നും കാണും. ഞാൻ പറഞ്ഞു എനിക്ക് യൂട്യൂബ് ചാനൽ ഏതാന്ന് പോലും അറിയത്തില്ലായിരുന്നു. सो गाइस, ये बोल रहे हैं कि वो जो इससे पहले वाला जो ब्लॉग था, मतलब 2-3 ब्लॉग पीछे इधर कहीं आ रहा होगा, तो उसमें मैंने नाम थोड़ा गलत डाल दिया था। वो बोल रहे हैं कि मेरा नाम गलत डाल दिया। तो अभी हम लोग आए हुए हैं चिकन रोल खाने,
बहुत पहले हम लोग आते थे, वो उन्हें शिफ्ट कर लिया था, उस शॉप मिल नहीं रही थी। मेरे एक कजिन ने बताया था कि इस रोड पे है, तो हमको शॉप मिल गई। तो हमने अभी ऑर्डर किया है 2 चिकन रोल्स इन दोनों के लिए, क्योंकि मैं खाता नहीं, मैं वेजिटेरियन हो चुका हूँ इसकी वजह से। 2-3 साल हो गए। तो मैंने अपने लिए पनीर रोल मंगाया है, जिससे आता बताता हूँ, मिलते हैं। सो ये चिकन रोल है, ये पनीर रोल है, ये दोनों खा रहे हैं। मैं वेज खा के मिलता हूँ।